निम्न में से कौन सा एक सच्चा फल नहीं है? ऑप्शंस हैं सेब, अंगूर, खजूर, आलू बुखारा। सही आंसर है ए सेब। सेब एक सच्चा फल नहीं है। फल का निर्माण अंडाशय से होता है। कुछ फलों के निर्माण में बाह्य दल पुंज या पुष्पासन आदि भाग लेते हैं। ऐसे फलों को असत्य फल कहा जाता है, जैसे सेब, कटहल आदि। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।